नमस्कार साथियों, आज हम बात करेंगे हाईकोर्ट एलडीसी और आरएसएम एसएसबी एलडीसी 2022 जो परीक्षाएं होगी, फिर उसमें टाइपिंग होगी, तो उनमें टाइपिंग में क्या अंतर होता है इन दोनों में। हाईकोर्ट एलडीसी की भर्ती तो अभी आ चुकी है और कर्मचारी चयन बोर्ड अभी विज्ञप्ति निकालने वाला है 14,000 पदों के लगभग। तो इन दोनों में टाइप टेस्ट होगा, उसमें क्या अंतर होगा। हाईकोर्ट एलडीसी की टाइपिंग कर लेंगे तो उसमें कर पाएंगे कि नहीं कर पाएंगे, और कितना हार्ड होती है, कौन सी हार्ड होती है, कितने शब्द आते हैं, कितने मिनट की होती है, उसके बारे में संपूर्ण जानकारी मैं आपको दूंगा। हाईकोर्ट एलडीसी में पहला बिंदु है बैक स्पेस की काम नहीं करती है, लेकिन आरएसएम एसएसबी एलडीसी में बैक स्पेस की है वो काम करती है। तो बैक स्पेस की का अर्थ है आपने जो भी शब्द एक बार टाइप कर दिया तो हाईकोर्ट एलडीसी की टाइपिंग में आप उसे सही नहीं कर सकते, डिलीट नहीं कर सकते। न डिलीट और बैक स्पेस वो बंद होता है। तो आपने एक बार शब्द को टाइप कर दिया तो उसे चेंज नहीं कर सकते, लेकिन आरएसएम एसएसबी एलडीसी है उसके अंदर आप बैक स्पेस है वो काम करता है। तो एक बार शब्द यदि गलत टाइप होता है उस शब्द में तो आप उसे सही कर सकते हो। फुल बैक स्पेस होता है, इसके अंदर बैक स्पेस नहीं होता है। 2 नंबर, टाइमिंग 10 मिनट की होती है, यानी टोटली हिंदी इंग्लिश। इसके अंदर क्या होता है कि एक आप हिंदी इंग्लिश या हिंदी चूज कर सकते हो, लेकिन इसके अंदर 10-10 मिनट हिंदी, 10 मिनट और 10 मिनट इंग्लिश होती है। शब्द हाईकोर्ट एलडीसी के अंदर शब्द है वो अनलिमिटेड होते हैं, यानी टाइमिंग होती है। उस टाइमिंग के अंदर आप जितने शब्द टाइप करोगे उस स्पीड के अनुसार आपको की स्टॉक्स होती है, यानी एक एक जो शब्द के अंदर अक्षर होते हैं उनको गिना जाएगा आपके। लेकिन इसके अंदर आरएसएम एसएसबी एलडीसी के अंदर आपको 400 शब्द हिंदी के और 500 शब्द इंग्लिश के मिलेंगे। उन्हें टाइप करना है आपको 10 मिनट के अंदर। वो टाइप कर दिए और सही टाइप कर दिए, उसी अनुसार आपको नंबर मिलेंगे। और गलती सुधार सकते हैं या नहीं सुधार सकते, तो इसके अंदर तो बैक स्पेस और डिलीट दोनों ही काम नहीं करता है। तो एक बार गलती हो गई तो हो गई, फिर नहीं सुधार सकते। और इसके अंदर गलती सुधार सकते हैं तो बैक स्पेस काम करता है, इसके डिलीट की नहीं काम करती है, केवल बैक स्पेस काम करता है। तो इसमें तो 10 मिनट एक इसमें होता है कि आप ऑप्शन मिलते हैं हाईकोर्ट एलडीसी के अंदर। ऑप्शन क्या मिलता है कि आप केवल 10 मिनट हिंदी में भी कर सकते हो या 5 मिनट हिंदी और 5 मिनट इंग्लिश में कर सकते हो। ऐसा नहीं कि 10 मिनट इंग्लिश में नहीं, हिंदी तो कंपलसरी है, यानी 10 मिनट हिंदी कर सकते हो या 5 मिनट हिंदी और 5 मिनट इंग्लिश कर सकते हो। लेकिन आरएसएम एसएसबी एलडीसी के अंदर 10 मिनट हिंदी अलग से 400 शब्द और 10 मिनट इंग्लिश 500 शब्द अलग से मिलेंगे आपको। ये होता है, यानी इसके अंदर बैक स्पेस काम नहीं करता है। तो आपको एक्यूरेसी पर 100% ध्यान रखना होता है। तो इसमें सीधा है, यदि आपने हाईकोर्ट एलडीसी की टाइपिंग पास कर ली तो आरएसएम एसएसबी एलडीसी है उसकी टाइपिंग में आपके 100 में से 100 नंबर आ जाएंगे, कोई दिक्कत नहीं है। और एफिशिएंसी होती है वो दक्षता परीक्षा वो सेम होती है दोनों में। हाईकोर्ट एलडीसी में थोड़े से हार्ड क्वेश्चन पूछे जाते हैं और आरएसएम में थोड़े से लो लेवल के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, एकदम सरल। यानी आप यदि हाईकोर्ट एलडीसी की टाइपिंग कर लेते हो तो कर्मचारी चयन बोर्ड एलडीसी की टाइपिंग है वो एकदम आपके लगभग 95+ नंबरों की तैयार हो जाएगी। तो आप पहले हाईकोर्ट एलडीसी की तैयारी कीजिए और साथ में टाइपिंग भी स्टार्ट कर दीजिए। जो भी टाइपिंग ट्यूटोरियल होता है, जैसे सोनी है या कोई और है, सोनी का अच्छा होता है, वो आप खरीद सकते हो। उसके जरिए हाईकोर्ट मोड में भी कर सकते हो और आरएसएम एसएसबी मोड में भी टाइपिंग कर सकते हो। तो आपको डिफरेंस भी पता चल जाएगा और हैबिट भी हो जाएगी। तो आप हाईकोर्ट एलडीसी की पहले टाइपिंग कीजिए, तैयारी कीजिए, उसके बाद इसकी स्टार्ट कर देना। जानकारी यूजफुल लगी तो चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद साथियों।